Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear students, I am Ahmed Mumtaz Mustahsin, your teacher for CSC330 e-commerce course. Dear students, inshallah, today we will discuss the third chapter of our textbook, which is building e-commerce website. Once again, I will try to explain you every technical part and every concept in much more detail. So we might require to spend two or maybe three lectures on chapter number three. But I will not be in a hurry, because these are the fundamental concepts that you must know as an entrepreneur or as a businessman intention for launching a successful e-commerce business using the internet and web technology. The objectives, these are almost the all objectives that will be covered once we finish the chapter number three. So we're not sure that all these objectives will be covered in part number one, but let's quickly go through it. Explain the process that should be followed in building an e-commerce website. Kya steps hone chahiye? Describe the major issues surrounding the decision to outsource site development and or take the decision to do it by yourself in-house. Identify and understand the major consideration involved in choosing web server and e-commerce merchant server software. Understand the issue involved in choosing the most appropriate hardware and an e-commerce site. Identify additional tools that can improve website performance. Okay. So, start karte. Building an e-commerce site, a systematic approach. What should be the systematic approach? Most important management challenges are developing a clear understanding of the business objectives. Sabse pehle aapko pata hona chahiye ki aap karna kya cha rahe hain, aapke business ke objectives kya hai. Clear cut business ke bare mein decide aapko karna hai ki which business you are going to establish using the technology or through e-commerce, what type of business you are going to do. Kaun si products hain jinko lekar aap aa rahe hain aur kaun si services hain jo aap offer karna cha rahe hain. Uske bhi ek badi achhi understanding aur wo kaise develop hogi, kya aap existing similar scenarios ko study karne ke baad wahan tak pahunchenge aur aapko kaise usko plan karna hai aur phir kaise aapne aage badhna hai. We will discuss each and everything step by step. The objectives are to be explained to the developers and programmers. Once you are very much clear in your mind ki aapne karna kya hai, unless until you are not clear, don't discuss everything or anything with the developers who are required to develop your website or who are required to deploy your website or who are required to carry out the technical details or implement those systems as the baseline for your system. आप उनको स्टार्ट में बिल्कुल कॉन्फिडेंस में ना लें, बल्कि पहले अपने आप को, अपने माइंड को डिटेल्ड एनालिसिस करके उसको क्लियर करें कि आप खुद आपको पता होना चाहिए व्हाट यू वांट टू डू. ठीक. देन नोइंग हाउ टू चूज द राइट टेक्नोलॉजी टू अचीव दोज ऑब्जेक्टिव्स. फिर डोंट रिलाय ऑन दोज डेवलपर्स. जो डेवलपर्स होते हैं ना, और जो जितना शार्प और जितना अच्छा डेवलपर होता है, तो उतने के रिस्क हो सकते हैं उसके साथ. रिस्क नंबर एक ये है कि जिस एरिया में वो बहुत स्ट्रांग है, वो आपको बड़ी आसानी से कन्विंस करवेगा कि हमें ये प्लेटफॉर्म यूज करना चाहिए और हमें ये टूल्स और ये टेक्नोलॉजीज यूज करनी चाहिए और हमें ये एडवांटेज हो जाएंगे. तो यू विल बी कन्फाइंड टू दैट पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी. इसलिए
ये आप उसके साथ स्टार्ट में डिस्कस ना करें, बल्कि आप खुद से डिसीजन लें कि आपको कौन सी टेक्नोलॉजीज और कौन कौन से आपको फंक्शनैलिटीज चाहिए इन ऑर्डर टू अचीव द ऑब्जेक्टिव्स, और वो ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं कि आपके बिजनेस ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं। तो एक तो ये नुकसान है कि वो जो है आपको हो सकता है किसी गलत टेक्नोलॉजी की चॉइस करवा दे, और दूसरा एक जो सबसे बड़ा रिस्क होता है, जो टेक्निकल पीपल होते हैं, जो टेक्निकल एक्सपर्ट्स होते हैं, यूजुअली दे टॉक अबाउट टू मैनी टूल्स टू मच टुगेदर। वो एक वक्त में एक टेक्नोलॉजी के मेरिट्स एंड डीमेरिट्स की बात कर रहे होते हैं, साथ ही वो दूसरे के भी बीच में आते हैं, साथ ही उसका कंपैरिजन शुरू कर देते हैं, और ये अज्यूम करते हैं कि दूसरा आदमी भी उतनी तेजी से उन चीज़ों में जंपें लगा रहा है, एक टेक्नोलॉजी से दूसरी में, दूसरी से तीसरी में, तीसरी से पहली में, लेकिन दूसरा आदमी जो है वो कन्फ्यूज ही रहता है। तो बहुत अच्छे तरीके से ये जो प्रोफेशनल लोग हैं ये आपको कंफ्यूज कर सकते हैं। ओके, सो यू शुड बी नोइंग हाउ टू चूज द राइट टेक्नोलॉजी टू अचीव दोज ऑब्जेक्टिव्स, दोज बिजनेस ऑब्जेक्टिव्स दैट यू हैव सेट फॉर द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ योर ई कॉमर्स सेटअप। देन पीसेज ऑफ द साइट बिल्डिंग पजल। अब हर चीज को वन बाय वन, जब जिस चीज को आप कॉन्सेंट्रेट कर रहे हैं उसी के अंदर जाकर फुली उसी पे कॉन्सेंट्रेट करें, और उसी पीस ऑफ पजल के ऊपर पहले तो इंडिविजुअली उसके ऊपर कॉन्सेंट्रेट करें। वंस यू जस्ट डिसाइड वन पर्टिकुलर पार्ट इन माइन्यूट डिटेल्स, फिर उसको लिंक अप करना शुरू करें दूसरी चीजों के साथ। ठीक है, अगर एक वक्त में सारे काम करना शुरू करेंगे कि आप इंटीग्रेट भी कर रहे हैं एक टेक्नोलॉजी को दूसरी टेक्नोलॉजी के साथ, फिर साथ में उसकी टेक्निकल डिटेल्स में भी जा रहे हैं, साथ साथ उसकी फंक्शनैलिटीज भी देख रहे हैं, देन यू विल नॉट बी एबल टू कम अप विद द गुड सॉल्यूशन, और फिर जो आपका पजल होगा वो जिग्सा पजल बन जाएगा जो कभी भी कंबाइंड होकर एक अच्छी पिक्चर, एक अच्छी बिग पिक्चर जो है वो प्रेजेंट नहीं कर पाएगा। ओके, सो द एरियाज जिसमें यू आर रिक्वायर्ड टू कॉन्सेंट्रेट, नंबर वन द ह्यूमन रिसोर्स एंड ऑर्गेनाइजेशनल कैपेबिलिटीज। प्राइम पार्ट तो यह है कि आप अकेले सब कुछ नहीं कर सकते, अनलेस अंटिल के एक बहुत कुछ सिंपल सी चीज है जिसको आप समझते हैं कि मैं ये कर लूंगा, लेकिन ऑब्वियसली नो वन इज एक्सपर्ट ऑफ एवरीथिंग। अगर वो एक्सपर्ट ऑफ एवरीथिंग है तो वो मास्टर ऑफ नन होगा, यानी कि आप किसी भी चीज़ के मास्टर नहीं होंगे। और एक बात जो आपके बड़ी क्लियर कट आपको अपने जहन में रखनी चाहिए, यू माइट बी अ वेरी गुड बिजनेसमैन, आप में वो सारी सलाहियतें जो एक अच्छे बिजनेसमैन में हो सकती हैं, या अब यू माइट बी अ वेरी गुड टेक्निकल एक्सपर्ट, लेकिन इन दोनों चीज़ों को कंबाइन करना, और फिर यू आर नॉट गोइंग टू इस्टेब्लिश द बिजनेस इन अ कमर्शियल मार्केट। इस्टेब्लिशिंग अ बिजनेस by opening a big shop, a showroom or an office in a certain locality or in a big plaza or in a software house or in center of excellence is different as compared to establishing a business as a e-commerce business. ई-कॉमर्स business जो है वो reside कर रहा है, वो base कर रहा है टेक्नोलॉजी के ऊपर, और हम पहले लेक्चर के अंदर, पहले हम चैप्टर के अंदर पढ़ चुके हैं कि वो इंटरनेट और वेब के ऊपर बेस कर रहा है। यही वजह है कि आपको बीइंग ए, अगर आप मैनेजमेंट साइंस के स्टूडेंट हैं तो खाली आपको बिजनेस की दाव पेच नहीं चाहिए, सारी एक्सपर्टीज टू हैव अ गुड बिजनेस नॉलेज इज नॉट सफिशेंट, यू मस्ट हैव, इवन इफ यू आर नॉट doing it by yourself, you must have some basic understanding and very good understanding regarding the technology. और यही हमारा objective है कि इस course के अंदर हम जो technical चीजें हैं उसको I'm trying my best to explain it in a non-technical way. Okay, coming back to this topic, a human resource, creating team with skill set needed to build and manage a successful site. सबसे पहले
آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ کو کس قسم کے سکل سیٹس چاہیے، کون کون سے کام آپ نے کروانے ہیں، کس کام کو کرنے کے لیے آپ کو کتنے لوگوں کی ضرورت پڑے گی، کس کس جاب ڈسکرپشنز آپ کو پہلے بنانی ہوگی، پھر اس جاب ڈسکرپشن کے اندر دا موسٹ بیسٹ سوٹڈ پرسن جو ہیں وہ اس کے اندر آپ نے رکھنے ہیں. اور اگر آپ نے پہلے دن ہی کمپرومائز کر لیا بھانجے بھتیجے اور کزنس کے اوپر کہ جناب میرا یہ فلانا دوست ہے، یہ میرا کزن ہے، یہ میرا ریلیٹیو ہے، آئی نیڈ ٹو اکوموڈیٹ ہم، ضرور کریں اکوموڈیٹ، لیکن میک شیور کہ جو جاب ڈسکرپشن آپ نے بنائی ہے وہ کسی آدمی کو دیکھ کر جاب ڈسکرپشن نہیں بنائیں، ورنہ آپ انیسیسریلی بہت سارے لوگوں کو انڈکٹ کرویں گے اور اپنی لائبلٹی بنا دیں گے بزنس کی. تو جو سکل سیٹ آپ کو چاہیے صرف کانسنٹریٹ کریں کہ یہ ریکوائرمنٹ ہے، یہ سکل سیٹ ہمیں چاہیے. اس کے بعد ونس یو ڈیفائن دیٹ تو پھر آپ دیکھیں کہ بیسٹ سوٹڈ کون سا پرسن ہے، اینڈ دس کوڈ بی دا ٹائم جب آپ اپنے دوستوں کو، اپنے ریلیٹیوس کو اور جن لوگوں کو آپ اکوموڈیٹ کرنا چاہیں، پھر آپ دیکھیں کہ کون سے سکل سیٹ کے اندر یہ فٹ ان ہو رہا ہے. انیسیسریلی اس کو فٹ ان کرنے کی کوشش نہ کریں، دو نقصان ہوں گے. ایک، اٹ ول بی ویسٹیج آف ٹائم، اینڈ نمبر ٹو کہ اٹ ول بی ایڈنگ اے بگ رسک ان یور سسٹم، اور وہ جو انکمپیٹنسی ہوگی اس کا خمیازہ جو ہے وہ آپ کو بھگتنا پڑے گا. جو اسٹرینتھ ہوتی ہے دیٹ از دی ویکسٹ لنک ان دا چین، سو یو ہیو ٹو بی ویری مچ کیئرفل. یہی وجہ ہے کہ بہت تفصیل سے میں نے یہ بات بتائی. دین یو مسٹ آئیڈینٹیفائی دی ہارڈ ویئر. آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ جی آپ کے پاس جو ہارڈ ویئر اویلیبل ہے آپ زبردستی اس کو یوز کریں، نہیں، اس کو بھی ریورس کرنا ہے. پہلے آئیڈینٹیفائی کریں کہ منیمم ہارڈ ویئر کتنا چاہیے، ٹھیک ہے، اسٹارٹ ٹائم پہ آپ کو کتنا ہارڈ ویئر چاہیے اور بعد میں آپ نے اس میں کیسے ایڈ کرنا ہے، اس کو بھی ہم ابھی ڈسکس کریں گے، جس کو ہم کہتے ہیں اسکیلیبلٹی. لیکن اسٹارٹ کے اندر آپ نے دیکھنا ہے کہ بیرسٹ منیمم ہارڈ ویئر کیا چاہیے. سافٹ ویئر، سافٹ ویئر کی فنکشنالٹیز اور وہ اسی وقت ہوگی جب آپ کو آپ کا بزنس آبجیکٹو جو ہے وہ کلیئر ہوگا کہ آپ کو کس قسم کی فنکشنالٹی چاہیے اور اس فنکشنالٹی کی امپلیمنٹیشن کے لیے کس قسم کا سافٹ ویئر چاہیے اور پھر اس سافٹ ویئر کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے کس قسم کا آپ کو ہارڈ ویئر چاہیے. دین ٹیلی کمیونیکیشن، دیٹ از آلسو امپورٹنٹ، جو ہم نے پچھلے چیپٹر کے اندر ڈسکس کیا تھا کہ آپ کو کیا ڈی ایس ایل لائن سے کام چلے گا. Most of the cases میں the answer is no. Most of the cases میں if you are establishing a business then you must need a broadband. You must have some reasonable the bandwidth available to your site or associated with your site, or it could be a T1 line or it could be a T3 line or it could be a big band or it could be a broadband. وہ آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ ٹیلی کمیونیکیشنس کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے. دین دا سائٹ ڈیزائن، جس طریقے سے آپ ایک یو وانٹ ٹو اسٹیبلش اے بزنس ان اے شو روم اور ان این آفس، فزیکل بزنس اسٹیبلش کرنے کے لیے یو اسپینڈ لاٹ آف منی، اس کی ٹیپ ٹاپ کے لیے، تو ڈونٹ ایکسپیکٹ کہ جناب کیونکہ یہ آپ ای کامرس پہ کر رہے ہیں تو دیر ول بی نو ایکسپینڈیچر، کیونکہ بس ایک ویب سائٹ ہی چاہیے ہوگی. نو، ایسا نہیں ہے. اور سم ٹائم اٹ از مور ایکسپینسو اینڈ مور ٹرکی اینڈ مور رسکی ایریا ویئر یو نیڈ ٹو اسپینڈ ٹو مچ منی، اور آپ کو سمجھنا ہوگا کہ یہ آپ کا جو ایکسپینڈیچر ہے وہ کہاں کہاں پر ہو سکتا ہے. سو یو ہیو ٹو بی کیئرفل ریگارڈنگ دا ہیومن ریسورس، دین دا ہارڈ ویئر، دین دا سافٹ ویئر، دین دا کمیونیکیشن سسٹم دیٹ یو آر گوئنگ ٹو اسٹیبلش ٹو اٹریکٹ دی کلائنٹس، اینڈ دین دی ویری کیئرفل ڈیزائن دیٹ یو ریکوائر ٹو سیٹ اپ دی ای کامرس سیٹ اپ. دین دی سسٹم ڈیولپمنٹ لائف سائیکل، اس کو سمجھنا ضروری ہے کہ ہر کام چٹکی بجاتے ہوئے نہیں ہو سکتا. میتھڈالوجی فار انڈرسٹینڈنگ بزنس آبجیکٹیوز آف اے سسٹم اینڈ ڈیزائننگ این اپروپریٹ سولوشن، اس کے لیے دیر آر فائیو اسٹیپس. کچھ لوگوں کے لیے زیادہ بھی ہیں، لیکن اگر ہم اس کو دیکھیں تو آلموسٹ انہی فائیو اسٹیپس کے اندر سارے اسٹیپس کور اپ ہو جاتے ہیں. نمبر ون، سسٹم انالیسز اینڈ پلاننگ، سب سے پہلا کام.
ठीक, अभी हम इसके अंदर वन बाय वन डिटेल में जाएंगे, तो यहाँ सिर्फ मुझे इसको थोड़ा लिस्ट डाउन करने दीजिए। तो स्टेप नंबर वन में सिस्टम एनालिसिस एंड प्लानिंग एंड प्लानिंग एंड प्लानिंग, कॉन्सेंट्रेट करें प्लानिंग के ऊपर ताकि कोई चीज़ मिस ना कर जाए, लेकिन इतना भी नहीं कि फिर प्लानिंग करते ही रह जाए। जितनी दफ़ा मैंने प्लानिंग इस्तेमाल किया वर्ल्ड, देन द सिस्टम डिज़ाइन, फिर उसके डिज़ाइन के ऊपर आए और हम आपको गाइड करेंगे, मैं आपको गाइड करूंगा कि क्या क्या काम आपने किस स्टेप में करने हैं। देन बिल्डिंग द सिस्टम टूवर्ड्स अचीवमेंट ऑफ समथिंग, कोई टेंजिबल किस्म की अचीवमेंट जो है वो आएगी जब वो सिस्टम आपको बिल्ड होना शुरू हो जाएगा। फिर टेस्टिंग द सिस्टम कि क्या जो चीज़ आपके जहन में थी क्या वही चीज़ बनी है, उसको फिर टेस्ट करने के डिफरेंट तरीके हैं। हाउ यू आर गोइंग टू टेस्ट दैट, कैसे उसको इंडिविजुअली टेस्ट करना है, इकट्ठा टेस्ट करना है, काम रियल लाइफ में आके टेस्ट करना है, पहले टेस्ट करना है, ये आपको टेस्टिंग जो है ना, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। यू कैन नॉट अफोर्ड टू बी अ फेलियर वंस यू डिक्लेयर योर सेल्फ एज अ बिजनेस प्लेयर अमंग द कम्युनिटी। तो इसका मतलब यही है कि यू नीड टू कैरी आउट द टेस्टिंग बिफोर दैट। Then the implementation, इसलिए टेस्टिंग को पहले रखा है और इम्प्लीमेंटेशन को बाद में रखा है। लाइफ साइकिल, अब इन जो पांचों हमने स्टेप्स की बात की, सिस्टम एनालिसिस एंड प्लानिंग, पहले आपको प्लान करना है, बड़े अच्छे तरीके से कॉन्सेंट्रेट करना है कि आप क्या करने जा रहे हैं, कौन सा बिजनेस करने जा रहे हैं, कौन सी प्रोडक्ट्स ऑफर करने जा रहे हैं, कौन सी सर्विसेज ऑफर करने जा रहे हैं, फिर उस बिजनेस ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए आप डिज़ाइन क्या लेकर जा रहे हैं, यानी कि यहाँ पर आपने डिफाइन करना है कि फंक्शनैलिटी क्या होनी चाहिए, प्रोसेस क्या होना चाहिए, इंफॉर्मेशन फ्लो कैसे होनी चाहिए। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं यू नीड टू डिफाइन कि जनाब इस तरीके से हम ऑर्डर रिसीव करेंगे, इस तरीके से उसका रिकॉर्ड मेंटेन करेंगे, इस तरीके से जनाब हम कस्टमर से चार्ज करेंगे, फिर चार्ज करने के बाद ऑर्डर कहाँ पर जाएगा, ऑर्डर जो है वो प्रोडक्ट की पैकिंग होने के बाद कौन उसकी पैकिंग करेगा, कौन डिलीवर करेगा, कौन इंश्योर करेगा कि प्रोडक्ट जो है वो राइट कस्टमर को मिले, फिर वो उसका फीडबैक कि क्या वो उसको प्रोडक्ट मिली नहीं मिली। ये करने के बाद आपने फीडबैक नहीं देना है, रियल बिजनेस में तो आप ऐसा कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर ये तमाम आपकी वेबसाइट की जो फंक्शनैलिटीज़ है वो स्टेप वन में आपने पहले देखना है कि करना क्या है एनालिसिस के फेज में, एनालिसिस एंड प्लानिंग के फेज में और डिज़ाइन के फेज में, उन तमाम बिजनेस के जो आपके आइडियाज़ हैं उसको रियल टच देना है। और ये लॉजिकल है, अभी अभी फिजिकल कुछ नहीं है, क्योंकि एक जो प्रोसेस डिफाइन कर रहे हैं, ये स्टेप्स डिफाइन कर रहे हैं। प्रोसेस क्या है कि किसी काम को कैसे करना है, पेमेंट जो है, पेमेंट के अगर तीन स्टेप्स हैं तो वो कौन कौन से हैं, कि आपने पेमेंट पहले तो ये पता होना चाहिए फंक्शनैलिटी से पहले कि कार्ड के थ्रू पेमेंट देनी है, पेपाल के थ्रू पेमेंट देनी है, डायरेक्ट आपने खुद पेमेंट देनी है, या बहुत सारी साइट्स ऐसी हैं जो कि पेमेंट जो है एट द टाइम ऑफ द डिलीवरी मैनुअली जो है उन्हीं डिलीवरी बॉयज के थ्रू कलेक्ट करते हैं जो के साइट पे जाके डिलीवर करते हैं। लेकिन आपके सिस्टम के अंदर वो सारी की सारी प्रोसेस के अंदर स्टेप में डिफाइंड होनी चाहिए, इवन इफ इट हैज टू बी कलेक्टेड एंड टेकन बाय द डिलीवरी बॉय। ठीक, वंस यू डिफाइन ईच एंड एवरी स्टेप, बड़ी अच्छी डॉक्यूमेंटेशन आपने करवी है, फिर उसकी बिल्डिंग शुरू हो जाती है। वो जो फ्लो चार्ट, जो ऑर्गेनाइजेशन, जो स्टेप्स, जो प्रोसेसेस, डेटा फ्लो डायग्राम्स जो आपने बनाई हैं, फिर उसकी बिल्डिंग की तरफ आप जाते हैं। Once it is built up, then you require to carry out the testing and then you implement the services and the delivery and then you might require to come back again. चाहे वो कोई प्रॉब्लम आ जाए तो फिर आपने देखना है, या आपने कोई चीज़ उसमें ऐड करनी है, एक प्रोडक्ट ऐड करनी है, तो आपने हर चीज़ देखना है कि इसका इम्पैक्ट जो होगा वो सिस्टम डिज़ाइन पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, इसका जो सिस्टम बिल्डअप है उस पर क्या इस पर इम्पैक्ट पड़ेगा, फिर उसको टेस्ट करना है कि ये नई फंक्शनैलिटी, ये नई प्रोडक्ट किसी और के लिए तो मुसीबत नहीं बन रही, जो आपने पहले कोड किया हुआ है सिस्टम किसी और के साथ कन्फ्लिक्ट तो नहीं कर रही। ठीक,
फिर उसको आपने देखना है, फिर आपने उसको डिप्लॉय करना है. तो यही वजह है कि ये सर्कल के अंदर डिफाइन किया हुआ है कि जब भी आप कोई नया काम करेंगे तो डोंट डू इट कि जनाब बस मैंने उसको डायरेक्ट स्टेप वन भी छोड़ दिया, टू भी छोड़ दिया और डायरेक्ट उनसे कहा जी कि यार ये प्रोडक्ट ऐड कर दो और बस जी वो नई प्रोडक्ट जो है ना उसकी तस्वीरें लगा दी और अब वो नई प्रोडक्ट शुरू हो जाएगी. कैसे शुरू हो जाएगी? जब तक कि आप डेटाबेस में उसकी प्रोविजन नहीं देंगे. कैसे शुरू हो जाएगी? जब तक कि आप उसका प्रोसेस नहीं डिफाइन करेंगे उसके सेल आउट करने का. ठीक हो गया. जो बेस्ट प्रैक्टिसेस है दैट कम्स इनटू द पिक्चर एट दिस पर्टिकुलर स्टेज. और व्हाट आर दी बेस्ट प्रैक्टिसेस मींस के कंटिन्यूस अवेलेबिलिटी. किस चीज की अवेलेबिलिटी? योर वेबसाइट की जो अवेलेबिलिटी है, मेक श्योर के इट इज 99%+. It cannot be, or ideally it should be 100%. It should never be down. It should all the time be available 24/7 into 365 days. लेकिन ये जो surety है ये Amazon दे सकता है, ये eBay दे सकता है, ये OLX दे सकता है, ये Google दे सकता है, जो बड़े बड़े players हैं they can ensure that. और मैं और आप जब start करते हैं तो हम कोशिश करते हैं कि 99% भी availability हो जाए. तो that is considered a good availability. और उसके लिए भी माइंडेड आपको बहुत एफर्ट करना पड़ती है. डिजाइन फॉर द स्केलेबिलिटी. व्हेन यू आर डिजाइनिंग, पहले सोच का तो कोई ला महदूद है ना, स्काई इज द लिमिट. तो इसलिए एनालिसिस के लिए तो हमने कहा कि जो चाहे आप सोच में, लेकिन जब आप डिजाइन बनाने पर आते हैं तो मेक श्योर के उसमें स्केलेबिलिटी कहते हैं कि उसको एक्सटेंड कर सके, आप उसको स्केलेबल हो, एकोमोडेट कर सके फ्यूचर एक्सपेंशन को. तो वो आपने उसकी प्रोविजन रखनी है हर जगह पर. पहले तो डिजाइन के अंदर, फिर बिल्डिंग के अंदर, और फिर जब आप डिजाइन में रखेंगे तो इसका मतलब है कि हार्डवेयर के अंदर भी फैसिलिटी होनी चाहिए, सॉफ्टवेयर के अंदर भी फैसिलिटी होनी चाहिए, मींस फंक्शनैलिटी के अंदर होना चाहिए, और फिर उसके बाद आपका एक्चुअल इंप्लीमेंटेशन उसको करने के लिए उसके स्केलेबल होना जरूरी है. बिल्डिंग इन मैनेजमेंट फॉर एंड टू एंड डिलीवरी. एंड टू एंड डिलीवरी क्या चीज़ है? डैट इज गुड प्रैक्टिस. देखें कि जो सक्सेसफुल साइट्स हैं विच आर ऑफरिंग द ई कॉमर्स प्रोडक्ट्स एंड ई कॉमर्स सर्विसेज, दे आर वेरी केयरफुल फॉर एंड टू एंड. वो ऐसा नहीं है कि बस प्रोडक्ट का ऑर्डर दिया, प्रोडक्ट दी और ख़त्म हो गई बात. एंड टू एंड क्या है कि जनाब पहले दिन जब वो क्लाइंट आया तो उस क्लाइंट को किस तरीके से आपने वेलकम कहा, आपने क्लाइंट को कैसे रिसीव किया, आपने क्लाइंट के बारे में कितनी इंफॉर्मेशन जो है वो अपने पास रख रहे हैं, सो डैट कि अगर ये क्लाइंट दोबारा आए तो आपको उसकी हैबिट्स का, उसकी चॉइस का, उसके इंटरेस्ट का आपको पहले से पहले पता हो. फिर आपने उसका ऑर्डर कैसे रिसीव किया, फिर उसकी पेमेंट के ऊपर आपने कितनी तवज्जो दी, फिर उसको आपने डिलीवर कैसे किया, और फिर एंड टू एंड उस वक्त कंप्लीट होगा व्हेन यू विल गेट बैक द रिस्पांस, द फीडबैक whether the client is successful or not. If the client is not successful means ke you have a negative propagation or advertisement, or negative advertisement jo hai it's very dangerous for your business. So you cannot afford to have one single or very few annoyed clients from your side because they will generate too much noise. Or wo kyunki social media ka daur hai to wo jo hai aapke bare mein kehte hai na marte ki ka haath pakda ja sakta hai, bolte ki zuban nahi pakdi ja sakti. So that is very true. You have to be very careful. You are not supposed to leave anything unattended so that ke koi bhi client jo hai wo aapse naraz ho. Aur end to end delivery jo hai uska management is your responsibility. आपने कहा जी उसने ऑर्डर प्लेस किया, मैंने उसका ऑर्डर रिसीव किया, प्रोडक्ट दे दी, पैसे दे दिए, बात ख़त्म. बस नहीं, बात नहीं ख़त्म हुई. सो इसका मतलब है कि मैनेजमेंट के लिए यू हैव टू मेक लॉट ऑफ डिसीजंस. और ई कॉमर्स बिजनेस अगर करना है तो फिर बात ख़त्म नहीं होती. देन दी प्लान फॉर ग्रोथ और स्केलेबिलिटी का मामूली सा डिफरेंस है जो मैं आगे जब नेक्स्ट स्लाइड्स पे जाऊंगा तो फिर देन आई विल एक्सप्लेन इट टू यू. अभी हम आगे चलते हैं. डिजाइन पेजेस फॉर हायर स्पीड परफॉर्मेंस.
आप कह सकते हैं कि आपके स्टैटिक पेजेस भी हो सकते हैं जो कि क्विकली कस्टमर को आप अट्रैक्ट करें, कस्टमर आए फटाफट आपने उसको इन्फॉर्मेशन दी और वो पेज जनाब उसको दे दिया, लेकिन वो हज़ार दफ़ा आएगा तो हज़ार दफ़ा उसको वही पेज मिलेगा, वो बोर हो जाएगा और बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आप दे भी नहीं पाएंगे। तो उसके लिए कि आपके हाई स्पीड परफॉर्मेंस के लिए आपको थोड़ा सा डायनेमिक होना पड़ेगा, डायनेमिक इन टर्म्स ऑफ मेंटेनिंग द इन्फॉर्मेशन। आप किसी भी ऑब्जेक्ट को उठाएँ और उस ऑब्जेक्ट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन को उसके साथ अपेंड करें और उस खूबसूरती से उसको प्रेजेंट करें इन्हें पेज, ताकि आप उसको कस्टमर को अट्रैक्ट कर सकें, ठीक है ना। जिस तरह रैपिंग पेपर के अंदर प्रेजेंट करते हैं प्रोडक्ट्स को, तो यहाँ पर आप उसको बड़े अच्छे तरीके से अट्रैक्ट करने के लिए टिप टॉप जो है अपने वेब पेज के ऊपर आपको करनी है। और वो अगर आप हर प्रोडक्ट के साथ करेंगे और हर एक सिंगल प्रोडक्ट के साथ, और अगर आपको फ्यू हंड्रेड या फ्यू थाउजेंड प्रोडक्ट्स को डील करना पड़ जाए तो इट विल बी डिफ़िकल्ट। तो उसके लिए आपको देखना है कि आपके पेजेस की परफॉर्मेंस की भी, क्योंकि स्पीड की बात कर रहे हैं ना, तो डिज़ाइन ऐसा ना हो आपका जो उसका क्लाइंट ने जनाब वो लोड किया जा रहा है पता चल रहा है कि वो जो पिक्चर की प्रोडक्ट की जो पिक्चर है वो ही उसके मशीन पे डाउनलोड नहीं हो रही, आपने इतनी हैवी पिक्चर लगा दी है, हाई रेजोल्यूशन हाई डेफिनेशन पिक्चर उस प्रोडक्ट की लगा दी है जो क्लाइंट के पास डाउनलोड ही नहीं होके दे रही, वो क्लाइंट जो है फेड अप होके आपकी साइट छोड़ देगा और किसी और साइट से जाके परचेज करवेगा। देन अंडरस्टैंड एंड ऑप्टिमाइज द वर्क लोड ऑफ योर सिस्टम। आप दुकान में चार क्लाइंट आ जाते हैं, आपके चार जो सेल बॉयज़ हैं वो उनको अटेंड कर लेते हैं, ठीक है, लेकिन ये वाली जो आपकी शॉप है इसके अंदर अनलिमिटेड क्लाइंट्स भी आ सकते हैं। एंड देन यू हैव टू मेक श्योर कि आप वन टाइम कितने क्लाइंट्स को हैंडल करने की कैपेबिलिटी है और कितना वर्कलोड हैंडल करने की कैपेबिलिटी है, और ये आप हर इंडिविजुअल आइटम के अंदर देखेंगे कि आपका डेटाबेस कितनी कैपेसिटी रखता है, बैंडविड्थ कितनी कैपेसिटी रखती है, कितने कस्टमर को वन टाइम अटेंड करने के लिए, और इस तरीके से आपका जो पेमेंट का सिस्टम है, प्रोडक्ट खरीदी लेकिन एक पिछला कस्टमर अभी पेमेंट कर रहा है, दूसरा कस्टमर पे ही नहीं कर सकता, तो क्या आप पैरेलल सेशन जनरेट कर सकते हैं, क्या आप पैरेलल के अंदर आप उनसे पेमेंट्स ले सकते हैं। तो यू नीड टू नो डैट कि आप कितने क्लाइंट्स को पैर हैंडल कर सकते हैं। तो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल वाइल असेसिंग योर बिजनेस ऑब्जेक्टिव्स। ओके, सो सिस्टम एनालिसिस एंड प्लानिंग, बिजनेस ऑब्जेक्टिव्स, सिस्टम फंक्शनैलिटीज एंड इंफॉर्मेशन रिक्वायरमेंट्स, दीज आर थ्री मेजर कंपोनेंट्स। और इन तीनों कंपोनेंट्स का आपस में बहुत स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप है, और ये रिलेशनशिप अब अभी हम बहुत डिटेल में डिस्कस करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल, लिस्ट ऑफ द कैपेबिलिटीज यू वांट योर साइट टू हैव। मैंने आपसे कहा था स्काई इज द लिमिट, लेकिन यहाँ स्काई इज नॉट द लिमिट। यहाँ पे यू नीड टू बी रियलिस्टिक, यू नीड टू बी रियलिस्टिक दैट हाउ मच प्रोडक्ट्स यू आर गोइंग टू ऑफर, बिकॉज नाउ यू हैव टू पे फॉर ईच एंड एवरी प्रोडक्ट एंड ईच एंड एवरी सर्विस डैट यू आर गोइंग टू ऑफर थ्रू योर वेबसाइट। उसके लिए अब आपको प्लान भी करना है, बिल्ड भी करना है, इम्प्लीमेंट भी करना है, टेस्ट भी करना है, डिप्लॉय भी करना है, सारे पांचों के पांचों फेज करने हैं उसके लिए। सो आप बड़े केयरफुली लिस्ट डाउन करें कि कौन कौन सी प्रोडक्ट्स को आप डील करना चाहते हैं, नंबर टू कौन कौन सी सर्विसेज आप ऑफर करना चाहते हैं, दिस इज स्टेप नंबर वन। उसके बाद सिस्टम फंक्शनैलिटी, लिस्ट ऑफ इंफॉर्मेशन सिस्टम कैपेबिलिटीज नीडेड टू अचीव बिजनेस ऑब्जेक्टिव्स। अब उस प्रोडक्ट को सेल आउट करने के लिए आपको क्या फंक्शनैलिटीज चाहिए, सर्विसेज को ऑफर करने के लिए आपको क्या फंक्शनैलिटीज चाहिए, ठीक है, उस प्रोसेस को कैसे हैंडल करेंगे, किस किस्म की फंक्शनैलिटी, किस किस्म के सॉफ्टवेयर के थ्रू और किस किस्म के हार्डवेयर के थ्रू जो है वो आप ऑफर कर सकते हैं। एंड फाइनली इंफॉर्मेशन सिस्टम रिक्वायरमेंट्स, कि अब आपने कहाँ कहाँ पर क्या क्या इंफॉर्मेशन जो है उसको सेव भी करना है,
फ्यूचर की मार्केटिंग के हवाले से, एग्जिस्टिंग सिस्टम के हवाले से, कितनी प्रोडक्ट थी, कितनी बिक गई, कितना बैलेंस मौजूद है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि आपके स्टोर के अंदर दो प्रोडक्ट्स थी और पैरेलल में तीन क्लाइंट्स आए और तीनों सेशंस में वो एक एक करके तीनों ने उठा दी, और अभी क्योंकि आपको पता है कि दो की दो मौजूद हैं तो हो सकता है कि आपने कमिटमेंट जो है तीन से या पाँच से करवी, फौरी तौर पर आपका सिस्टम फेल हो गया। कैसे फेल हो गया कि कस्टमर ने ऑर्डर भी प्लेस कर दिया, कस्टमर ने पेमेंट भी कर दी और प्रोडक्ट आपके पास दो हैं, ऑर्डर आपने तीन का या पांच का दे दिया, अब आपको मुसीबत पड़ गई। और सपोज वर्स कम वर्स क्या वो प्रोडक्ट भी अवेलेबल नहीं है, आपने प्रमोशन के ऊपर प्रोडक्ट लगाई हुई थी, उसकी प्राइस बड़ी अट्रैक्टिव रखी हुई थी, तो अब आपको महंगे दामों प्रोडक्ट खरीद के कस्टमर को देनी पड़ेगी क्योंकि अब आपने अपनी रिस्पेक्ट जो है, इंटेग्रिटी जो है, आपकी जो फेस वैल्यू है आपकी, उसको मेंटेन करना है। तो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल, ठीक। और इसलिए ये इंफॉर्मेशन सिस्टम जो है, इंफॉर्मेशन एलिमेंट दैट द सिस्टम मस्ट प्रोड्यूस इन ऑर्डर टू अचीव द बिजनेस ऑब्जेक्टिव्स, अभी हम इनको बहुत डिटेल के साथ डिस्कस कर सकते हैं। ये है जी एक हमारा सैंपल, और बहुत मज़ेदार सैंपल है क्योंकि इससे आपको यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड टू मैनी कॉन्सेप्ट्स डेट माइट बी रिक्वायर्ड। तो सिस्टम एनालिसिस, बिजनेस ऑब्जेक्टिव, सिस्टम फंक्शनैलिटी एंड इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड फॉर अ टिपिकल ई कॉमर्स साइट। इसके अंदर देर आर थ्री कॉलम्स इन विच वी विल आई विल एक्सप्लेन द डिटेल्स। फर्स्ट जो कॉलम है डेट विल एक्सप्लेन द बिजनेस ऑब्जेक्टिव्स। इस बिजनेस ऑब्जेक्टिव्स को मीट करने के लिए सेकंड कॉलम के अंदर हमें सिस्टम की क्या फंक्शनैलिटीज इसके साथ हम अटैच कर सकते हैं, ये बहुत ब्रीफ फॉर्म के अंदर लिखी हुई है, बट आई विल ट्राई टू एक्सप्लेन इट साइमल्टेनियसली। देन तीसरा पार्ट, थर्ड कॉलम, इंफॉर्मेशन रिक्वायरमेंट्स क्या है, यानी कि जो पिछली स्लाइड में हमने बात की थी कि बिजनेस ऑब्जेक्टिव्स जो आपने डिसाइड कर हुई है उसके साथ फंक्शनैलिटीज क्या क्या हैं और उसके साथ इंफॉर्मेशन रिक्वायरमेंट्स क्या क्या हैं। तो इट्स अ वेरी गुड एग्जांपल। सपोज यू वांट टू सेल आउट सर्टेन नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स, सो यू नीड टू डिस्प्ले दोज गुड्स, हर प्रोडक्ट को जो आपने 5, 10, 15, 50, 100 जितनी भी हैं उन प्रोडक्ट्स को आपने डिस्प्ले करना है। And you need to provide the product information, means the contents. Product, उस product की specifications क्या हैं, सबसे पहली बात तो ये है कि वो उसका color क्या है, उसका size क्या है, उसकी technical details क्या हैं, उसका brand कौन सा है। There are number of associated specifications जिसको हम contents कहते हैं। अब कंटेंट्स में खाली स्पेसिफिकेशन ही नहीं आती, कंटेंट्स में जब स्पेसिफिकेशंस आप बता देते हैं तो फिर उसके साथ थोड़ा सा मार्केटिंग टच होता है, उसकी फोटोग्राफ्स होती हैं, उसके डिफरेंट व्यूज़ होते हैं, उसकी लिमिटेशंस होती हैं जो उसके कंटेंट्स का नाम, क्योंकि हम कंटेंट की बात कर रहे हैं ना, तो कंटेंट मैंने आपको बताया था कि अनलिमिटेड उसमें चले जाते हैं, उसके साथ एसोसिएटेड लोगों के एक्सपीरियंसिस क्या हैं और फेसबुक में लोग उसके बारे में क्या कर रहे हैं, ट्विटर के लोग उसके बारे में क्या ट्वीट कर रहे हैं, ये भी सारी चीज़ें उसके कंटेंट्स के साथ आती हैं। तो इतना आसान नहीं है कि बस आपने प्रोडक्ट रखी, उसके स्पेक्स रखे तो जान छूट गई। अब उसकी फंक्शनैलिटी, अगर प्रोडक्ट रखी है तो उस प्रोडक्ट का आपको एक कैटलॉग मेंटेन करना पड़ेगा। अब ये कैटलॉग आप उसका डेटाबेस भी हो सकता है और ये आपका XML का डिटेल्ड डॉक्यूमेंट भी हो सकता है, लेकिन एंड ऑफ द डे है तो ये डेटाबेस ही, कि वो कैटलॉग जो है कि उस प्रोडक्ट के बारे में, और हर प्रोडक्ट, ये नहीं कि प्रोडक्ट आपने एक डिस्प्ले कर रहे हैं स्पेक्स किसी दूसरे के दे रहे, आपका डेटाबेस में अगर ये प्रोडक्ट डिफाइंड है तो फिर जो प्रोडक्ट होगी उसी के स्पेक्स आएंगे, उसी की प्राइस आएगी, उसी से रिलेटेड चीज़ होगी, और ये काम आईटी के अंदर डेटाबेस ये काम बड़े प्रोफेशनल तरीके से ये काम करता है कि अगर आप किसी भी प्रोडक्ट को चूज़ करें तो उससे रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन जो है डेटाबेस जो है उस आईडी के साथ प्रोवाइड कर देता है, लिंक कर देता है, देयर इज नो चांस ऑफ एनी कन्फ्यूजन। अब इंफॉर्मेशन रिक्वायरमेंट क्या है, डायनेमिक टेक्स्ट एंड ग्राफिक्स कैटलॉग और प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन, स्टॉक नंबर्स और इन्वेंट्री लेवल्स।
پہلے تو تھوڑا سا میں نے آپ کو بتایا کہ اس کا تھوڑا سا سرخی پاؤڈر چاہیے آپ کو, اس کی گرافکس, اور تاکہ وہ اب کسٹمر نے اپنا انٹرسٹ شو کر دیا ہے تو اب وہ بچ کے نہ جائے کسٹمر جو ہے نا. اب آپ یو نیڈ ٹو اٹریکٹ ایٹ پرٹیکولر کسٹمر بائی پرووائڈنگ دا بیوٹیفل پکچرز, بائی پرووائڈنگ دا گڈ اسپیسیفیکیشنز, بائی پرووائڈنگ سم گڈ پرفارمنسز یوزنگ دی گرافس, یوزنگ دی کلرفل پکچرز ڈیٹ اور دی انٹرسٹنگ ٹیکسٹ ڈیٹ از اویلیبل ان دی کیٹلاگ. دین دی پروڈکٹ ڈسکرپشن تو اسٹینڈرڈ ہوگی, اور اس کا اسٹاک نمبر, اور اس اسٹاک نمبر سے انوینٹری لیول, جو میں نے بھی آپ کو پریویسلی ایک ایگزامپل دی تھی کہ آپ کے پاس تھری پروڈکٹس ہیں اور تھری پروڈکٹس میں سے آپ نے پانچ کی کمٹمنٹ کر لی, تو بڑا آسان ہے اگر آپ اس کا ڈیٹا بیس مینٹین کر رہے ہیں. سپوز کسٹمر نے اپنا انٹرسٹ شو کیا, اور جیسے ہی کسٹمر نے اس پروڈکٹ کو اپنے شاپنگ کارٹ کے اندر ڈال دیا, جس طرح آپ جاتے ہیں نا شاپنگ سٹور میں ٹرالی لیتے ہیں تو آپ شیلف کے اوپر اگر کوئی چیز پڑی ہے تو جو آپ نے ابھی خریدی نہیں ہوتی, آپ اس کو اٹھا کے اپنے شاپنگ کارٹ کے اندر ٹرالی کے اندر ڈال دیتے ہیں. اب اگر شیلف کے اوپر تین پروڈکٹس رکھی ہوئی ہیں اور پہلے تین کسٹمر نے اٹھا کر اس کو ٹرالی میں ڈال دی ہے, ہو سکتا ہے کہ اس کو پرچیز نہ کریں, لیکن ایز لانگ ایز اٹ از ان دی ٹرالی اٹ از ناٹ اویلیبل آن ٹو دا شیلف. تو وہی والی فنکشنالٹی جو ہے وہ آپ لے کے آ سکتے ہیں, اور آپ اپنے ڈیٹا بیس کے اندر جو انفارمیشن ہے اس میں سے جیسے ہی کوئی کسٹمر جو ہے پروڈکٹ کو پک کرتا ہے اس میں سے مائنس ون کر دیں تاکہ وہ والی پرابلم نہ ہو جو میں نے آپ کو ایکسپلین کی ہے. اوکے, کم بیک اگین ٹو دی فرسٹ کالم, بزنس آبجیکٹیو. اف یور آبجیکٹیو از ٹو پرسنلائز اینڈ کسٹمائز دا پروڈکٹ, ٹھیک ہے نا, ہم نے کہا تھا پچھلے لیکچرز کے اندر کہ پرسنلائز بھی کر سکتے ہیں اور کسٹمائز بھی کر سکتے ہیں. تو پرسنلائز اور کسٹمائز کرنے کے لیے آپ کو پہلے تو پرسنلی اس کسٹمر کا جاننا اور اس کسٹمر کے عادات و اطوار آپ کو پتا ہونے چاہیے, ٹھیک ہے, وہ کسٹمر جو ہے وہ کیا پسند کرتا ہے, اس کسٹمر کا ٹرینڈ کیا ہے اور وہ کن چیزوں میں انٹرسٹڈ ہے, ماضی میں اس نے کون کون سی چیزیں خریدیں. تو جناب آپ کو کسٹمر آن سائٹ ٹریکنگ کی فنکشنلٹی جو ہے وہ چاہیے اپنے سسٹم کے اندر, اگر آپ پرسنلائز اور کسٹمائز پروڈکٹ آفر کرنا چاہتے ہیں. اب اس کے لیے آپ کو کیا کرنا ہوگا, اس کے لیے میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ کو مانیٹرنگ کے سافٹ ویئر چاہیے ہوگا, سائٹ لاگ چاہیے ہوگی فار ایوری کسٹمر وزٹ, ڈیٹا مائننگ, میں نے کہا تھا جو کسٹمر کے بیہیویئرز کو انالائز کرتا ہے. آپ کو لاسٹ لیکچر میں میں نے بتایا تھا انالیٹیکل سافٹ ویئر جو ہیں جو کہ ڈیٹا مائننگ کر کے بتاتے ہیں اور بڑی یوزفل گائیڈ لائن پرووائڈ کر سکتے ہیں. تو ڈیٹا مائننگ کیپیبلٹی ٹو آئیڈینٹیفائی دی کامن کسٹمرز پاتھ اینڈ اپروپریٹ رسپانس. کچھ کسٹمر جو ہے نا وہ شوقیہ فنکاری کرتے ہیں, چیزیں آتے ہیں دیکھتے ہیں اور اپنے دل کی خوشی کے لیے پروڈکٹ کو پک کرتے ہیں, کارٹ میں ڈالتے ہیں اور پھر چپ کر کے لاگ آؤٹ کر جاتے ہیں. تو اس سے بھی آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ یہ جو کسٹمر ہے کیا واقعی سیریس بائر ہے. اور اگر آپ کا کوئی ایسا کسٹمر آتا ہے جو ماضی میں بھی شاپنگ کرتا رہا ہے جس کا کہ بہت اچھا رسپانس رہا ہے, تو پھر آپ اس کے لیے اسپیشل ایسے کسٹمر کا ریکارڈ رکھیں گے, اور جب بھی اس سے ریلیٹڈ کوئی چیز آپ کے پاس آئے گی تو آپ اس کو پرسنلائز ای میل بھیج سکتے ہیں اس کسٹمر کو, اس کسٹمر کو پرسنلائز میسیجز آپ کی طرف سے جا سکتے ہیں کہ آپ نے یہ پروڈکٹ میں انٹرسٹ شو کیا تھا, ہمارے پاس اس سے ایڈوانس اسپیسیفیکیشن کی پروڈکٹس آ گئی ہیں وچ آر اویلیبل, اف یو آر انٹرسٹڈ وی کین جسٹ پرووائڈ اٹ بیک ٹو یو. نیکسٹ, کم بیک ٹو دی کالم نمبر ون, ایگزیکیوٹ ٹرانزیکشن پیمنٹ. اب آپ نے پیمنٹ کی فنکشنالٹی کی بات کی, آبجیکٹیوز یہ ہے کہ آپ نے جو ٹرانزیکشن ہے اس کی جو پیمنٹ ہے اس کو پروسیس کرنا ہے. آپ نے فرض کیا کہ آپ نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ وہ اس پیمنٹ کا نظام جو ہے وہ آپ کا اپنا ہوگا. اگر اپنا ہوگا تو پھر آپ نے اس کو ڈیفائن کرنا ہے, شاپنگ کارٹ کو ڈیفائن کرنا ہے اور پیمنٹ سسٹم کو ڈیفائن کرنا ہے. یہ کریڈٹ کارڈ سے آپ کا ڈائریکٹ آپ کا بینک چارج کرے گا, یا آپ درمیان میں انوالو کرنا چاہتے ہیں پے پال کو یا کسی اور کو, لیکن بیسیکلی دی کریڈٹ سیکیور کریڈٹ کارڈ کیورنگ ملٹیپل آپشنز شوڈ بی اویلیبل.
ویزا کارڈ آپ فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، ماسٹر کارڈ آپ فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، کون کون سے بینکس کے کارڈز کو، کس کس ریجن کے ایریا کو آپ ایڈریس کر رہے ہیں، اور پھر موسٹ امپورٹنٹ بھی آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں نے تو فراڈ نہیں کیا، ٹھیک ہے؟ ایک کسٹمر آپ کی شاپ میں آتا ہے اور آپ سے کوئی چیز پرچیز کرتا ہے، آپ اس سے پیسے دیتے ہیں، آپ اس کو چیز دے دیتے ہیں، آپ نے اس کے ساتھ کوئی فراڈ نہیں کیا، لیکن ایک کسٹمر جب آپ کی شاپ پر آ کر شاپنگ کرنے آتا ہے اور سم ون سٹیل اس کے پاکٹ سے اس کا والٹ نکال دیتا ہے آپ کی شاپ پہ آ کر، تو اس میں شرمندگی اس شاپ والے کو بھی ہوتی ہے کہ میری شاپ پر آنے پہ، یہ کسٹمر جب میری شاپ پر آتا ہے کوئی اس کا والٹ نکال دیتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ جو انوائرمنٹ میں نے پرووائڈ کی ہوئی ہے دیٹ از ناٹ اے سیکیور انوائرمنٹ۔ تو اگر آپ کی ای کامرس سائٹ سے اگر کوئی کسٹمر جو ہے، کلائنٹ جو ہے want to purchase something and present his or her this credit card and this credit card is hacked up by some of the fisher or some of the hacker who is sitting or trying to find out unsecure sites where the credit card dealing takes place, then it's the heaven for that particular hacker. And it is the negligence and it is the malicious negligence on the part of their particular e-commerce. وہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ آپ نے جان بوجھ کے اس کو ایسے چھوڑا ہے، لہٰذا if you defied the functionality کہ you want to handle the payment transaction, then it is your responsibility to set up a secure ایس ایس ایل کی میں نے بات کی تھی، یاد ہے اپنے شروع کے لیکچر کے اندر، سیکیور ساکٹ ویئر دیٹ انیبلز دی کلائنٹ ٹو فریلی پلیس دی انفارمیشن ریگارڈ دی کریڈٹ کارڈ، بیکاز دی انفارمیشن فلو پاسڈ آن اور موو اور اویلیبل آن دا ویب سائٹ از انکرپٹیڈ اور نو بڈی از الاؤڈ اور نو بڈی کین پک اپ دیٹ پرٹیکولر انفارمیشن کنوینئنٹ وی اور ایزی وی۔ یہ ہمارا نیکسٹ چیپٹر ہے، اس میں ہم بہت تفصیل سے پڑھیں گے، لیکن یہاں پر فنکشنالٹی کے پوائنٹ آف ویو سے اور انفارمیشن ریکوائرمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے یو نیڈ ٹو بی ویری کیئرفل کہ آپ نے یہ والی فنکشنالٹی اگر آپ نے پیمنٹ بھی نہیں ہے تو یو نیڈ ٹو ڈیفائن اٹ ویری کیئرفلی، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ آپ نے اس کو کیسے ہینڈل کرنا ہے۔ دین ایکیومولیٹ کسٹمر انفارمیشن، اگر کسٹمر کے ساتھ راضی رکھنا ہے، پرسنلائز اور کسٹمائز اوپر آپ نے بات کی تھی، اور اب آپ چاہ رہے ہیں کہ کسٹمر کا ریکارڈ بھی رکھیں گے، تو اس کے بھی آپ کو کسٹمر ڈیٹا بیس آپ نے رکھنا ہوگا۔ اس میں پھر آپ کسٹمر سے ریکویسٹ کریں نیم، ایڈریس، فون نمبر، ای میل فار دا کسٹمر، آن لائن کسٹمر رجسٹریشن کی فیسیلیٹی بھی آپ دے سکتے ہیں کہ جو آپ کے پرانے رجسٹرڈ کلائنٹس ہیں آپ ان کو پروموٹ بھی کر سکتے ہیں کہ آپ زیادہ سے زیادہ لوگ آپ کی سائٹ پہ رجسٹر ہو جائیں، اور آپ ان کو پروموٹ کیسے کر سکتے ہیں، کوئی بھی بزنس ٹیکنیک یوز کرتے ہوئے ان کے لیے کوئی سیل لگا سکتے ہیں، ان کے لیے کوئی پروموشن بائی ون بائی ٹو گیٹ ون فری یا بائی ون گیٹ ون فری، یا کوئی اور جو پرانے رجسٹرڈ کلائنٹس ہیں ان کے لیے 10% ڈسکاؤنٹ یا 20% ڈسکاؤنٹ۔ دیر آر نمبر آف ویز تھرو ویچ یو کین پروموٹ یور بزنس پرووائڈیڈ یو ہیو دی کسٹمر انفارمیشن اویلیبل اینڈ سیوڈ ان دی کسٹمر ڈیٹا بیس۔ پرووائڈ آفٹر سے کسٹمر سپورٹ، اف یو آر آفرنگ سرٹن پروڈکٹ سرٹن سروسز ویئر وچ دی آفٹر سیل سپورٹ از ریکوائرڈ، دین یو ہیو ٹو مینٹین آل دی سیو ریکارڈ ان ٹو دا ڈیٹا بیس، چاہے وہ آپ نے پروڈکٹ بیچی ہے یا آپ نے کوئی سروس پرووائڈ کی ہے۔ فرض کیا اگر آپ نے کوئی ایسی سروس پرووائڈ کی ہے جس سروس کو آپ کہتے ہیں کہ اس سروس کو لینے کے بعد ہی آپ کو 6 months تک اس سروس کی ضرورت نہیں پڑے گی، لیکن وہ آپ کی سروس جو ہے وہ سکسیزفل نہیں رہی اور کلائنٹ کی طرف سے کوئی کمپلینٹ آتی ہے، تو دین یو شوڈ ہیو اے ریکارڈ کہ کس ڈیٹ کو آپ نے کیا سروس پرووائڈ کی تھی یا کس ڈیٹ کو آپ نے کیا پروڈکٹ پرووائڈ کی تھی کسٹمر کو۔ سو کسٹمر آئی ڈی، پروڈکٹ ڈیٹ اینڈ پیمنٹ، شپمنٹ ڈیٹ، ایوری تھنگ یو نیڈ ٹو ریکارڈ ان ٹو دا ڈیٹا بیس۔ نیکسٹ از کوآرڈینیٹ مارکیٹنگ ایڈورٹائزمنٹ، ایڈ سرور، ای میل کمپین مینیجر، ایڈ بینر مینیجر، یہ تمام چیزیں ہیں وچ آر ریکوائرڈ فار دی پروموشن آف یور بزنس۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ ساری پروموشنز جو ہیں آپ آفر کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ کو کیا انفارمیشن رکھنی ہوگی؟ سائٹ بیہیویئر لاگ آف پراسپیکٹس
and customer link to email and banner campaigns. یعنی کہ آپ کی طرف سے جو ای میل میسیجز جانے ہیں جو آپ نے کمپین چلانی ہے تو وہ جتنے کسٹمرز کا آپ نے ای میل اکاؤنٹ لے کے رکھا ہوا ہے تو وہ اب آپ اس کو پرسنلائز کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کی مدد سے ایک تو اس کو پرسنلائز انفارمیشن دے سکتے ہیں اور ایک اس کو پرموشنل انفارمیشن دے سکتے ہیں جو کہ جنرل ای میل اور جنرل پمفلٹ اور جنرل بروشر کی فارم میں بھی ہو سکتا ہے Next is understand marketing effectiveness or provide production and supplier links. اگر آپ کرنا چاہتے ہیں جی understand marketing effectiveness تو پھر آپ کو site tracking and reporting system جو ہے وہ آپ کو implement کرنا ہوگا. Number of unique visitors, page visited, product purchase identified by the marketing campaign. ہر کمپین کے ساتھ آپ نے دیکھنا ہے کہ سیمیلر قسم کی ایکٹیویٹیز جو ہے اس پروڈکٹ کے کلائنٹس کون کون سے آئے تھے آپ کے پاس کس کس نے یہ پروڈکٹ پرچیز کی تھی تو آپ کو ڈیٹا بیس سے وہی ریلیونٹ انفارمیشن ایکسٹریکٹ کرنی ہے اور ان ٹارگیٹڈ کلائنٹس کو ایک تو میں نے کہا نا جو اس سے پیچھے فنکشنالٹی کی بات کی کہ آپ ایک جنرل کمپین رن کرنا چاہتے ہیں فار دی پروموشن آف یور بزنس دوسرے کہ آپ پرموشن آف بزنس کے لیے ٹارگیٹڈ کلائنٹس کو ایڈریس کرنا چاہتے ہیں تو ٹارگیٹڈ کلائنٹس کو آپ اسی صورت میں ایڈریس کر سکیں گے کہ اگر آپ کے پاس ٹارگیٹڈ کلائنٹس کا ریلیونٹ ڈیٹا جو ہے وہ اویلیبل ہے دین پرووائڈ دی پروڈکشن اینڈ سپلائر لنکس انوینٹری مینجمنٹ سسٹم دیٹ از ویری امپورٹنٹ کہ اب یہ وہ چیز ہے جس کے کہ ڈائریکٹ آپ سیل آؤٹ نہیں کر رہے یہ آپ کے اپنی ریپلینشمنٹ ہے تو پہلے آپ نے انوینٹری مینجمنٹ سسٹم کو ڈیفائن کرنا ہوگا اگر آپ چاہتے ہیں کہ جو پروڈکشن اور سپلائز جو ہے وہ ساتھ ساتھ ہوتی رہے تو یہ آپ کا فرنٹ اینڈ نہیں ہے یہ آپ کا وہ والا اینڈ ہے جہاں سے کہ آپ نے خود اپنی پروڈکٹس کو ریپلینش کرنا ہے اگر آپ کسی سے پروڈکٹس لینے کے بعد آفر کر رہے ہیں آپ کی اپنی پروڈکٹس نہیں ہیں یا ایون اگر آپ کی اپنی بھی پروڈکٹس ہیں تو دیر مسٹ بی سم میکینزم تھرو وچ دوز پروڈکٹس آر ریکوائر ٹو بی پروٹیڈ to that particular place from where you can make the delivery to the customer, to the client جس نے کہ اس چیز کو پرچیز کیا ہوا ہے تو اس کی ریپلینشمنٹ کے لیے پروڈکٹ اینڈ انوینٹری لیولز بھی مینٹین کرنا ہے آپ نے سپلائر کون کون سے سپلائرز ہیں ان سپلائرز کی آئی ڈی بھی مینٹین کرنی ہے ان کے کانٹیکٹ نمبر اور آرڈر کوانٹیٹی اور ان کا ڈیلیوری ٹائم کتنا ہے کب آپ آرڈر پلیس کرتے ہیں کتنے دن میں وہ اس کی ریپلینشمنٹ ہوتی ہے یہ والی بھی انفارمیشن جو ہے جب آپ نے سارا سیٹ اپ لگایا ہوا ہے آپ کے پاس ہارڈ ویئر بھی ہے آپ کے پاس سافٹ ویئر بھی ہے تو آپ یہ فنکشنالٹیز جو ہیں ان فنکشنالٹیز کو بھی انکارپوریٹ کر سکتے ہیں ٹھیک تو With the help of this particular slide, جس کو میں نے بہت ڈیٹیل سے اس لیے ایکسپلین کیا کہ آپ کو سمجھ میں آ جائے کہ بزنس آبجیکٹیوز کیا ہوتے ہیں اس آبجیکٹیو سے ریلیٹڈ فنکشنالٹیز کسے کہتے ہیں کیا کیا فنکشنالٹیز امپورٹنٹ ہوتی ہیں اس کے ساتھ اور پھر ان فنکشنالٹیز کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے آپ کو انفارمیشن سسٹم کیا ریکوائرڈ ہوتا ہے کیا انفارمیشن آپ کو مینٹین کرنی ہوتی ہے اگر آپ یہ تین چیزوں کو اچھے طریقے سے سمجھ لیتے ہیں تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہم آگے چلنے کی پوزیشن میں ہیں سٹیپ نمبر ٹو یہ تھا جناب ہمارا سب سے پہلے جو ہم نے ایفرٹ کی یہ آپ کو یاد دلا دوں کہ یہ تھا سسٹم انالیسز جو میں نے کہا تھا نا پلان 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 آپ کو پلاننگ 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 ٹھیک تو یہ میں نے آپ کو اس لیے بتایا تھا کہ تاکہ آپ اچھے طریقے سے پلاننگ فیز کو ڈائجسٹ کرویں Once you have done appropriate planning, then you will move on to next step, جو پانچ میں سے step number دو ہے جس کو ہم کہتے ہیں system design. اب system design میں آپ کو دونوں aspects cover کرنے ہیں, hardware and software platforms. ٹھیک اور ساتھ میں communication کو بھی اس میں add کر رہے ہیں جو کہ میں یقیناً explain کروں گا in few minutes time. System design specification. Description of the main components of a system and their relationship to one another. اب سو
जितने भी कंपोनेंट्स आपने उसके डिसाइड किए हैं कि ये हार्डवेयर के कंपोनेंट्स होंगे, ये सॉफ्टवेयर के कंपोनेंट्स होंगे, फिर उसका जो रिलेशनशिप है ना वो बहुत इम्पॉर्टेंट है. इसके मैं आपको एक बड़े एक सिंपल सी एग्जांपल देता हूँ. आप कह सकते हैं जी कि मैंने जो है ना सर्वर जो है फॉर एग्जाम्पल अपाची का सर्वर लगाना है मैंने, और जनाब आप सर्वर आप अपाची का दे देते हैं और आप कहते हैं जी कि मैंने डॉट नेट टेक्नोलॉजी जो है ना बड़ी तारीफ सुनी है उसकी, डॉट नेट टेक्नोलॉजी जो है ना उसके ऊपर मैंने सारा सिस्टम डेवलप करना है, और अपाची का सर्वर जो है ना वो आपने इसलिए चूज़ किया कि उसकी यूटिलाइजेशन जो है आपने देखा, मैंने भी आपको बताया कि सबसे ज़्यादा है जनाब 47 या 50% लोग जो है ना वो सर्वर की तरफ जा रहे हैं, आपने उसको चूज़ कर लिया. उधर से आपने देखा कि डॉट नेट जो है ना वो भी कोई मैक्सिमम लोग यूज़ कर रहे हैं, तो चलो फ़ायदा उठाते हैं और वही यूज़ कर लेते हैं. लेकिन यू हैव मेड अ ब्लंडर. आपने एक ओपन सोर्स टेक्नोलॉजी को एक प्रोप्राइटरी टेक्नोलॉजी, अपाची इज एन ओपन सोर्स टेक्नोलॉजी, डॉट नेट इज ए प्रोप्राइटरी ऑफ द माइक्रोसॉफ्ट. अगर आपने डॉट नेट यूज करना था तो फिर आपको अपाची की बजाय IAS सर्वर यूज करना चाहिए था. ठीक है, ये एग्जांपल अभी बाद में मैं तफसील से पढ़ाऊंगा ये क्या चीज़ है, लेकिन यहाँ बताने का मकसद सिर्फ ये है कि बड़ा रिस्क है क्योंकि आपको टेक्नोलॉजीज की कंपैटिबिलिटी का भी ख्याल रखना है, और आपने ये नहीं देखना कि ये सस्ता है, ये महंगा है, ये पॉपुलर है और ये कम पॉपुलर नहीं है, और आपने देखना है कि जो चीज़ आप चूज़ कर रहे हैं वो आपस में कैसे कम्युनिकेट करेंगे, आपस में उनकी इंटीग्रेशन कैसे होगी. सो डैट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप. So two components of the system design are important. Number one is logical and number two is a physical design. Logical जो है ना वो हर वो चीज़ जो logical होती है ना वो tangible नहीं होती, आप उसको normally कह सकते हैं कि touch नहीं कर सकते, define कर सकते हैं, और जो physical होती है उसको आप touch कर सकते हैं. जिस तरह software जो है वो एक logical चीज़ है और hardware जो है वो एक physical चीज़ है. अब सॉफ्टवेयर जो है बजाते खुद वो भी एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है. ठीक है, आप टच बेशक नहीं कर सकते लेकिन है तो सही, एग्जिस्ट तो करती है. तो इसी तरीके से लॉजिकल जो है वो भी उतनी इंपॉर्टेंट है. तो लॉजिकल के अंदर हम डिफाइन करते हैं फंक्शनैलिटीज़ को, वो जो हमने पिछले स्टेप के अंदर देखी थी, उन फंक्शनैलिटीज़ को यहाँ पर कैसे लेकर आना है. वो जो आपने फंक्शनैलिटीज़ सोची थी अब उन फंक्शनैलिटीज़ को आपने डिफाइन करना है दो टर्म्स के अंदर या तीन टर्म्स के अंदर. या तो आप उसको डेटा फ्लो डायग्राम के अंदर डिफाइन कर दें, या प्रोसेसिंग फंक्शंस की फॉर्म के अंदर डिफाइन कर दें. डेटा फ्लो डायग्राम के अंदर कि कौन सी इंफॉर्मेशन कहाँ से आएगी और किस जगह पे जाएगी और कैसे मूव करेगी, एक सब सिस्टम से दूसरे सब सिस्टम में कौन कौन से सब सिस्टम आपस में क्या क्या इंफॉर्मेशन एक्सचेंज कर रहे होंगे, ये डेटा फ्लो के अंदर आता है. प्रोसेस फंक्शन के अंदर के उस प्रोसेस के स्टेप्स आप डिफाइन कर दें, या आप डिफाइन कर दें कि जी ये इस किस्म का एक डेटाबेस होगा, और जब हम डेटाबेस की बात करते हैं तो सारी फंक्शनैलिटीज़ उसके अंदर आ जाती हैं, उसमें अंदर स्कीमास भी आ जाता है, फ्लो भी आ जाता है, और उसके अंदर प्रोसेस भी आ जाता है. तो बेसिकली ये आप जो आपकी फंक्शनैलिटीज हैं उन फंक्शनैलिटीज को आप चाक डाउन कर देते हैं, राइट डाउन कर देते हैं. ठीक, उसके बाद है फिजिकल डिजाइन. जो फिजिकल डिजाइन है दैट स्पेसिफाइज द एक्चुअल फिजिकल हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर कंपोनेंट्स मॉडल्स एटसेट्रा नीडेड फॉर द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द लॉजिकल डिजाइन. यानी कि वो जो सॉफ्टवेयर आपने फंक्शनैलिटीज़ को डिफाइन किया, अब उसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए आपको क्या क्या हार्डवेयर चाहिए और इवन क्या क्या सॉफ्टवेयर चाहिए. मैंने कहा ना सॉफ्टवेयर लॉजिकल का पार्ट है, लेकिन अब आपने उस स्टेप को इम्प्लीमेंट करने के लिए सॉफ्टवेयर कौन सा खरीदना है, आपने अब आपने पैसे खर्चने हैं या आपने ओपन सोर्स लेना है या आपने अपना इन हाउस डेवलप करना है, वो उसकी हम बात कर रहे हैं. That is needed for the implementation of the logical design. ये है जनाब एग्जाम्पल ऑफ द लॉजिकल डिजाइन. इसको जरा देखिए गौर से. आपकी जो वेबसाइट पे एक कस्टमर आता है और कस्टमर जनाब HTTP रिक्वेस्ट करता है, यानी कि वो क्लाइंट होता है, अपना क्लाइंट मशीन यूज करता है और वो आपके सर्वर को डेटाबेस को एक रिक्वेस्ट भेजता है. अब स्टेप नंबर वन में जो सबसे टॉप पर जो चीज़ आ रही है वो आ रहा है कस्टमर डेटाबेस.
क्या आप उस कस्टमर को ऑथेंटिकेट करेंगे, क्या वो एक फर्स्ट टाइम कस्टमर आ रहा है तो क्या आप उसको रजिस्टर करना चाहेंगे, या फर्स्ट टाइम आप उससे कहेंगे चले जी आप फ्री ऑफ कॉस्ट जो आ रहा है आपकी साइट के ऊपर आप उसको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर दें और उसके बारे में कोई मालूमात ना करें जब तक कि कोई वाकई वो कोई आपके इंटरेस्ट का कोई काम करे, कोई किसी प्रोडक्ट की मालूमात हुए, किसी प्रोडक्ट में अपना इंटरेस्ट शो करे या किसी प्रोडक्ट को परचेज करे, तब आप उसको डेटाबेस के अंदर उसकी इंफॉर्मेशन रख सकते हैं। जो जस्ट वॉक इन क्लाइंट्स आते हैं वो पसंद नहीं करते, तो ज़रूरी नहीं कि आप उनको ऑथेंटिकेट करें। लेकिन अगर आप उसको ऑथेंटिकेट करना चाहते हैं, वो कस्टमर आपके पास आकर कोई शॉपिंग करना चाहता है, तो देन यू आर रिक्वायर्ड कि जनाब आप उसको लॉग इन करवाएं और उसके बाद उसकी ऑथेंटिसिटी जो है उसको कंफर्म करें, उसको एक्सेप्ट करें या रिजेक्ट करें। अगर आप उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं तो इसका मतलब है कि उसका रिकॉर्ड जो है आपके डेटाबेस के अंदर आपने उसको सेव कर लिया। फिर अब उसको आप डिस्प्ले कर रहे हैं इंफॉर्मेशन, उसको आप अपने सारे बिजनेस की जो जिन जिन चीज़ों में वो इंटरेस्ट शो कर रहा है वो आप प्रोवाइड कर रहे हैं, प्राइस के साथ भी प्रोवाइड कर रहे हैं और डिटेल्स भी प्रोवाइड कर रहे हैं। और ये इंफॉर्मेशन कहाँ से आ रही है, दो तरीके हैं। एक तो स्टैटिक आपने पेज में रखी हुई है जो कि बड़ी लिमिटेड है, लेकिन अगर ये चीज़ आप इम्प्लीमेंट करते हैं विद द हेल्प ऑफ कैटलॉग डेटाबेस, तो फिर आप कैटलॉग डेटाबेस से इंफॉर्मेशन को एक्सट्रैक्ट करते हैं और डिस्प्ले करते हैं फॉर द कस्टमर फॉर द कन्वीनियंस, सो डैट के कस्टमर में टेक द डिसीजन फॉर द प्रोक्योरमेंट ऑफ डैट पर्टिकुलर आइटम और हायरिंग डैट पर्टिकुलर सर्विस। उसके बाद है परचेज ऑफ प्रोडक्ट। परचेज ऑफ प्रोडक्ट की अगर कस्टमर इंटरेस्ट शो करता है किसी प्रोडक्ट के परचेज करने में, तो अब आपका जनाब फौरी तौर पर आप डिसाइड करते हैं कि पहली बात तो ये कि अगर इस कस्टमर को अभी तक रजिस्टर नहीं किया तो कस्टमर को रजिस्टर करवे। दूसरी बात ये कि कैटलॉग डेटाबेस के अंदर फौरी तौर पर जाकर जो मैंने आपसे कहा था ना माइनस वन कर दें कि ये अब इस प्रोडक्ट को परचेज करने जा रहा है या कार्ट के अंदर उसने रख ली है या वो परचेज कर चुका है, तो आपको डेटाबेस में से उसको अपडेट करना होगा प्रोडक्ट को। और ऑर्डर डेटाबेस, अब आप उससे ऑर्डर फॉर्म भरवाने जा रहे हैं जिसके अंदर आप उसका ऑथेंटिकेटेड ऑर्डर रख रहे हैं, और इसी इंफॉर्मेशन को वी विल बी यूजिंग इट इन फ्यूचर फॉर द मैनिपुलेशन ऑफ द डेटा, ठीक। और जनाब वंस द कस्टमर फुलफिल्स द ऑर्डर, तो फिर आप शिपमेंट वाली साइड पे चले जाते हैं। यहाँ पे भी आप डेटाबेस अटैच कर सकते हैं कि शिपमेंट डिटेल, या आप ऑर्डर डेटाबेस के अंदर इंफॉर्मेशन रख सकते हैं कि उस कस्टमर को आपने क्या इंफॉर्मेशन पास ऑन करनी है और वो कस्टमर आपको क्या इंफॉर्मेशन पास ऑन कर रहा है, और बाद में आपने उसका फीडबैक भी लेना है कि वेदर ही इज सेटिस्फाइड और नॉट और वेदर ही और शी हैज सर्टन कंप्लेंट्स। ये सारी चीज़ें आपको अपने फ्यूचर बिजनेस के हवाले से रखनी है। सो द ऑर्डर शिपमेंट कन्फर्म्ड और वो कस्टमर आपकी वेबसाइट से चला गया, लेकिन इस डेटा फ्लो में हम ऐड कर सकते हैं कि कस्टमर जो है उसको जब प्रोडक्ट डिलीवर हो गई तो अब आप कस्टमर से एक ईमेल मैसेज करके या एक एसएमएस भेज के या किसी तरीके से आप उसके साथ रابطہ करके ट्वीट करके फेसबुक का अगर उसने इंफॉर्मेशन दी है तो वहाँ पर उसे भेज के कोई इंफॉर्मेशन भेज सकते हैं कि ये कस्टमर जो है इसका फीडबैक क्या है, और अगर फीडबैक है और उसने प्रोडक्ट को लाइक किया है तो फेसबुक जो है उसके अंदर लाइक की ऑप्शन मौजूद है, वो आप इंटेलिजेंटली यूज़ कर सकते हैं। अगर उसको आपकी प्रोडक्ट पसंद आई है अगर उसने उसको लाइक किया है तो इसका मतलब ये हुआ कि आपकी मुफ्त में एडवर्टाइजमेंट हो रही है उस प्रोडक्ट की, और उस सोशल मीडिया पे जो उसके दोस्त यार हैं जो उसका सोशल नेटवर्क है उसके अंदर एक पॉजिटिव रिस्पांस जो है वो फ्लोट कर गया, और दैट इज़ द स्ट्रेंथ ऑफ योर ई कॉमर्स बिजनेस। सो दिस इज़ अ सिंपल डेटा फ्लो डायग्राम। जैसे मैंने आपको बताया कि ये कंप्रीहेंसिव नहीं है, एग्जॉस्टिव नहीं है, लेकिन स्टिल इट इज़ अ रीजनेबली वेरी वेल डिफाइंड फ्लो ऑफ द business processes that a customer might go through while purchasing a product from your site. फिर आ गया फिजिकल डिजाइन। अब इस सारे फिजिकल डिजाइन में
physical kin kin hardware or softwares ki or services ki zarurat pesh aayegi. Sabse pehle ki customer jo hai na, obviously will be login on your web server with the help of his or her computer or laptop or mobile phone or tablet, koi si bhi cheez ho sakti hai, aur wo janab internet ke through aapke system mein aa sakta hai. अब कस्टमर के एंड के ऊपर कस्टमर कौन सी कम्युनिकेशन लाइन यूज कर रहा है, डीएसएल यूज कर रहा है, T1 यूज कर रहा है, केबल मॉडम यूज कर रहा है, केबल यूज कर रहा है, तो सर्टेनली कस्टमर की हेडेक है और वो कस्टमर अपने उसमें आपका कुछ जोर नहीं और वो कस्टमर अपनी मर्जी से इस एंड को विल लुक आफ्टर. Once the customer is on the net, तो फिर अब आप उस इंटरनेट के साथ कैसे कनेक्टेड है, दिस इज योर डोमेन, जहाँ पे आपने देखना है कि आपने T1 लेनी है लाइन एट 1.54 मेगाबिट्स, इज जस्ट एन एग्जाम्पल, या आपने कोई केबल के थ्रू लेनी है, या आपने कोई T3 लाइन लेनी है, या ब्रॉडबैंड लेना है, या 3G टेक्नोलॉजी लेनी है. इट्स अप टू यू कि आप अपने सिस्टम को कैसे इंटरनेट के साथ कनेक्ट करते हैं. फिर देर आर नंबर ऑफ ऑप्शन के यू वॉन्ट टू यूज IBM ई सर्वर X-Series 336 वेब सर्वर विद 2 इंटर Xeon प्रोसेसर 300 GB स्टोरेज या 1 TB स्टोरेज, या आपको Xeon प्रोसेसर मल्टी Xeon प्रोसेसर के साथ चाहिए, आपको ब्लेड सर्वर चाहिए, आपको कौन से वेंडर की हार्डवेयर जो है प्लेटफॉर्म जो है वो आपने अडॉप्ट किया हुआ है इन ऑर्डर टू सेट अप द डेटाबेसिस. अब डेटाबेसिस अगर आपने सेट किए हैं तो आप SQL यूज कर रहे हैं जो कि माइक्रोसॉफ्ट का है, या Oracle का डेटाबेस आप यूज कर रहे हैं, या ओपन सोर्स से आप MySQL यूज कर रहे हैं. दीज आर डिफरेंट चॉइसेस दैट यू कैन मेक, दैट इज द सॉफ्टवेयर, और आपने हार्डवेयर के लिए सर्वर्स की पहले चॉइस कर ली है. फिर IBM वेब स्फीयर ई कॉमर्स सूट, ये जो वेरी वेल एस्टैब्लिश्ड ई कॉमर्स सूट्स हैं जिसको हम आगे पढ़ेंगे इंशाल्लाह तफसील से, जो फैसिलिटेट करते हैं कस्टमर को ट्रांजैक्शंस के लिए और बिजनेस की फंक्शनैलिटी प्रोवाइड करते हैं, हम इसको डिटेल से पढ़ेंगे कि इसको यूज़ करने के मेरिट्स क्या हैं और डीमेरिट्स क्या हैं. फिर एड सर्वर है, क्या आप एडवर्टीजमेंट सर्वर को साथ में अटैच करना चाहते हैं, तो फिर एड सर्वर आपने अपना बनाया हुआ है, या आपने स्टैंडर्ड एड सर्वर जो हैं वो यूज़ किए हुए हैं, या आपने सर्विसेज यूज़ की हैं किसी थर्ड पार्टी एड सर्वर की. ऑनलाइन कैटलॉग जो है उसके लिए भी आपको सर्वर चाहिए, आपका अपना कैटलॉग है, सेटअप है, या ये भी हम थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे कि ये आपने खुद सेटअप किया है या ये डिपेंडेंट हैं आप किसी थर्ड पार्टी के. मेल सर्वर, मेल सर्वर भी आप याहू का या गूगल का, आप वही hotmail.com यूज़ कर रहे हैं या gmail.com यूज़ कर रहे हैं जो फ्रीवी पब्लिक डोमेन में अवेलेबल हैं, या आप पर्सनलाइज्ड अपनी डोमेन रजिस्टर करा के कस्टमाइज किस्म का आपका आपके अपने बिजनेस से रिलेटेड amazon.com के ऊपर आप डायरेक्ट ईमेल रिसीव कर रहे हैं, अपने बिजनेस डोमेन नेम के ऊपर ईमेल रिसीव कर रहे हैं. सो फिर ये कि फंक्शनैलिटी ऑफ दी शॉपिंग कार्ड जो है वो आपने इम्प्लीमेंट कैसे की हुई है, तो ये एग्जांपल है जिससे मैंने बताया ना इसकी एक्सप्लेनेशन में भी कि इसकी बहुत ज़्यादा ऑप्शंस हैं हमारे पास, और इन दिस पर्टिकुलर चैप्टर हम ये सारी की सारी ऑप्शंस जो हैं वन बाय वन ना सिर्फ ये कि एक्सप्लोर करेंगे बल्कि उसको डिस्कस भी करेंगे, उसके मेरिट्स भी देखेंगे, उसके डीमेरिट्स भी देखेंगे. तो सिंपल फिजिकल डिज़ाइन विच इज़ अ फिजिकल डिज़ाइन डिस्क्राइब द हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर नीडेड टू रियलाइज द लॉजिकल डिज़ाइन. ये सारे के सारा डिज़ाइन किस ये चाहिए था हमें कि जनाब ये जो हमने फ्लो डायग्राम देखी थी, ये सारी की सारी फंक्शनैलिटीज को हम इंप्लीमेंट करने जा रहे थे, जिसमें कि हमने कस्टमर डेटाबेस की बात की थी, कैटलॉग डेटाबेस की बात की थी, ऑर्डर डेटाबेस की बात की थी, और फिर हमने कुछ ऐसी भी बातें की थी साथ में उसके फ्लो के दौरान जिसने हमें कहा कि हमें एड सर्वर भी लगाना चाहिए, मेल सर्वर भी लगाना चाहिए. तो ये बेसिकली जस्ट एन एग्जांपल है जिसको हम एग्जॉस्टिव तरीके से डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पर. नेक्स्ट, बिल्ड होस्ट योर ओन वर्सेस आउटसोर्सिंग. अब इतनी सारी चीज़ें देखने के बाद हम फौरी तौर पर इस बात का डिसीजन लेना है कि क्या हम खुद बिल्डअप करें या हम इसको आउटसोर्स करें. अब दोनों चीज़ों के मेरिट्स और डीमेरिट्स हमारे पास हैं,
दोनों के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेज हैं। पहले हम देख लेते हैं कि टर्म्स है क्या और बाद में फिर हम देखेंगे कि इसके मेरिट्स और डीमेरिट्स क्या है। आउटसोर्सिंग किसे कहते हैं? हायरिंग वेंडर्स टू प्रोवाइड सर्विसेज इन्वॉल्व इन बिल्डिंग अ साइट, ठीक है, ये मतलब आउटसोर्स हुई नहीं कि वेबसाइट को बिल्ड करने के लिए आप आउटसोर्स करें, उसको होस्ट करने के लिए भी आउटसोर्स कर सकते हैं, सर्विसेज देने के लिए भी आउटसोर्स कर सकते हैं। और आपको याद होगा मैंने क्लाउड कंप्यूटिंग में बताया था, बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है इन विच वी कैन हायर दी हार्डवेयर एंड सर्विसेज फ्रॉम द थर्ड पार्टी। अपना ना हार्डवेयर है ना सॉफ्टवेयर है, हम हार्डवेयर सॉफ्टवेयर दोनों के दोनों हम क्लाउड कंप्यूटिंग के जरिए जो है वो ले सकते हैं। लेकिन ये वाला काम कि आपकी वेबसाइट बनानी है, ये एक ऐसा काम है कि ये आपको डिसाइड करना है कि आपने खुद करना है या आपने आउटसोर्स करना है। अब इसका कंपेरिजन करते हैं, बिल्ड योर ओन वर्सेज आउटसोर्सिंग। बिल्डिंग योर ओन रिक्वायर्स टीम विद डाइवर्स स्किल सेट, choice of software tools, both risk and possible benefits. बड़ा एक छोटा सा sentence है लेकिन it requires much more explanation. अब मैंने कहा था ना कि दोनों के अपने advantage और disadvantage हैं। अगर तो आप decide करते हैं कि जी आप खुद ही काम करेंगे तो number एक आपको बड़े skilled किस्म के लोग चाहिए, number two उन लोगों की dynamic किस्म की expertise चाहिए। अब आपने देखा कि ये एक्सपर्टीज एक जगह की नहीं है, ये एक एक्सपर्टीज जो है उसको मल्टीपल टेक्नोलॉजीज की नॉलेज होनी चाहिए, फिर बेतहाशा फंक्शनैलिटीज उसके अंदर इन्वॉल्व होती हैं जिसके अंदर बेतहाशा टेक्नोलॉजीज आ जाती हैं, मल्टीपल डेटाबेसेस उसके अंदर इन्वॉल्व हो जाते हैं एंड मींस के डेटाबेसेस की नॉलेज होनी चाहिए, कम्युनिकेशन की नॉलेज होनी चाहिए, मेंटेनेंस सपोर्ट चाहिए और बैकअप चाहिए, राउंड द क्लॉक उसके साइट को अप रखना है। तो ये अभी अगर हम उसको बिल्ड करने की बात करें, अप रखना या डिप्लॉय करने की बात ना करें, तो आपको बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट्स लोगों को आपको एंगेज करना पड़ेगा फॉर द प्रोजेक्ट, फॉर द बिल्डिंग द वेबसाइट। और फिर इट इज़ एन ऑनगोइंग प्रोसेस अनफॉर्चुनेटली, जिसमें कि उसकी जो मेंटेनेंस है, जो साइट की बिल्डिंग का अगर आपका खर्चा आ रहा है फॉर एग्जाम्पल $1 million, तो साइट की मेंटेनेंस कॉस्ट जो होगी वो भी 300 to 4.3 to 4.4 million dollars पर ईयर उसकी मेंटेनेंस कॉस्ट भी आएगी। और ये एक इतनी बड़ी कॉस्ट होती है जिसको हम इग्नोर कर देते हैं। लिहाजा अब ये तो थे उसके डीमेरिट्स जो आपको जेहन में रखने हैं, लेकिन सारे डीमेरिट्स ही नहीं हैं। इसके मेरिट्स क्या हैं? इसके मेरिट्स ये हैं कि जनाब इसका आपके पास अपनी टीम मौजूद है जो आपको मेंटेनेंस सपोर्ट प्रोवाइड कर सकती है और वो बड़े क्विकली उसको कस्टमाइज़ करके दे सकते हैं जो कि अदरवाइज़ आप कस्टमाइज़ नहीं कर सकते। अभी जब मैं दूसरी साइड पर जाऊँगा तो मैं बताऊँगा क्यों कस्टमाइज़ नहीं कर सकते। अगर उन्होंने खुद डेवलप किया हुआ है तो अपने लिखे हुए कोड के अंदर वो मॉडिफिकेशन भी कर सकते हैं, वो क्विक रिस्पांस भी दे सकते हैं आपको, ठीक, और आपके पास अवेलेबल भी है, अवेलेबिलिटी भी बढ़ जाएगी उसकी सिस्टम की और आप अपनी मर्जी से अपने सिस्टम की फंक्शनैलिटी सारी की सारी अडॉप्ट कर सकते हैं। ऑन द अदर हैंड अगर आप इसको आउटसोर्स करते हैं या आप जनरलाइज्ड रीइन्वेंट नहीं करना चाहते व्हील को और जिन लोगों ने ऑलरेडी काम किया हुआ है उनकी बनी हुई प्रोडक्ट यूज़ करना चाहते हैं, एक तो ये कि आप कस्टमाइज जब आउटसोर्स करेंगे तो फिर आपको उसको पे करना होगा, फिर उन्हीं लोगों से आपको सर्विस भी लेनी होगी और एक कॉन्स्टेंट कॉस्ट है जो कि आपको पे करनी है। फिर आप कहते हैं कि मुश्किल काम है ये भी, अपना भी नहीं कर सकते, तो फिर अब आपको तीसरी चॉइस भी है कि ये सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जो आप नई नहीं कर रहे, मींस के देर आर सिमिलर प्रोडक्ट्स ऑलरेडी अवेलेबल इन द मार्केट जिनको कि आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये बात मैंने आपको पहले क्यों नहीं बता दी, क्यों परेशान किया ऑप्शन 1 बताकर फिर ऑप्शन 2 बताकर, लेकिन ऑप्शन
CSC330 का भी जो है कि अगर आपने ऐसी प्रोडक्ट जो ऑलरेडी अवेलेबल है मार्केट में, वेल नोन है, वर्सटाइल है, बहुत अच्छी प्रोडक्ट्स हैं, आप उसको क्यों नहीं यूज़ कर सकते। उनका जो मेजर ड्रॉबैक ये है कि जो फंक्शनैलिटी उसमें कोड कर दी गई हैं आप उसके अंदर चेंजेस नहीं कर सकते, कस्टमाइजेशन उसकी या तो पॉसिबल नहीं है, और अगर पॉसिबल है तो डैट इज़ वेरी एक्सपेंसिव एंड वेरी टाइम कंज्यूमिंग। सो अब इसका मतलब ये हुआ कि आपको बहुत डिटेल में पता चल गया कि क्या ही आपने खुद डेवलप करना है, क्या आपने आउटसोर्स करके डेवलप करवाना है, या थर्ड ऑप्शन कि आपने बनी बनाई प्रोडक्ट्स में फंक्शनैलिटी को देखना है, कौन सी नियरेस्ट आएगी, कहाँ पे आप कंप्रोमाइज़ कर सकते हैं, बजट आपके पास कितना है और आप किस हद तक उसको लेकर जाना चाहते हैं। फिर होस्ट ओन वर्सेस आउटसोर्सिंग, मैंने कहा था ना अभी हम बिल्डिंग की बात करते हैं, अभी हम उसके डिप्लॉयमेंट की बात नहीं करते। फर्ज किया कि डिसीजन हमने ले लिया कि हमने उसको बिल्ड करवा लिया, अगर वो बिल्ड हो गया अब हमने उसको होस्ट करवाना है, वंस अगेन यू हैव गॉट टू ऑप्शंस। ऑप्शन नंबर वन कि आप इन हाउस उसको होस्ट करवा दें, और ऑप्शन नंबर टू क्या है कि आप किसी क्लाइंट जो है उसके पास उसको करवा दें। अच्छा, जो क्लाइंट वाली साइड है उसके ऊपर बाद में आते हैं। अगर आप डिसाइड करते हैं कि यू वांट टू जस्ट डिप्लॉय दैट सर्वर और डिफरेंट टाइप्स ऑफ सर्वर्स एट योर ओन साइट, तो उसके लिए यू विल बी रिक्वायर्ड टू मेंटेन अ नॉक रूम, नेटवर्क ऑपरेशन सेंटर आपको बनाना पड़ेगा। ये वो नेटवर्क ऑपरेशन सेंटर है जिसके लिए आपको ह्यूमिडिटी कंट्रोल एनवायरनमेंट देनी होगी, आपको एयर कंडीशनिंग प्रोवाइड करनी होगी, आपको अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई करनी होगी वहाँ पर, और अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई अगर आप यूपीएस के ज़रिए प्रोवाइड कर रहे हैं तो यूपीएस इज़ जस्ट फैसिलिटी जो कि आपकी पावर की आउटेज और जनरेटर के आने के दरमियान या वाइस वर्सा इस दौरान के पीरियड को इनकॉर्पोरेट करता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपको बैकअप में जनरेटर भी लगाना है, और फिर वो वाला स्टाफ जो है जो जनरेटर को डील करेगा, जो इस सारे एनवायरनमेंट को डील करेगा, अगर तो ऑलरेडी आपके पास एक ऐसा सेटअप है तब तो आप अफोर्ड कर सकेंगे, अदरवाइज अ वेरी वेरी लग्जरियस टास्क। तो दूसरी सूरत क्या है कि आप सर्विसेज हायर करवे, आप वेंडर जो है उससे कहें जी के क्लाउड कंप्यूटिंग वाली चॉइस जो है वो आप बड़े आराम से ले सकते हैं, या एक और ऑप्शन है जिसको कहते हैं कोलोकेशन। कोलोकेशन क्या है, दैट इज़ अ फर्म परचेजेस और लीज वेब सर्वर विद कंट्रोल ओवर इट्स ऑपरेशन बट द सर्वर इज लोकेटेड टू द वेंडर फैसिलिटी। अच्छा, आप अपने सर्वर अपना प्रिपेयर कर लिया, सर्वर के ऊपर सारी चीज़ें आपने इंस्टॉल कर ली, अब उसको सिर्फ डिप्लॉय करना है। तो अब आप इस सर्वर को उठा के ले जाते हैं वेंडर के पास, आईएसपी के पास, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर के पास, और उससे कहते हैं कि यू हैव ऑलरेडी गॉट 150 सर्वर, दिस इज़ वन मोर सर्वर डैट यू हैव टू मेंटेन, और दैट आईएसपी यूजुअली प्रोवाइड्स यू अ वेरी अट्रैक्टिव प्राइस, जिसके अंदर वो आपको एयर कंडीशनिंग भी प्रोवाइड करेगा, जिसके अंदर वो आपको पावर का बैकअप भी प्रोवाइड करेगा, जिसके अंदर वो आपको बैंडविड्थ भी उसके साथ अटैच करके देगा, अदरवाइज आपको बैंडविड्थ अपनी खुद लेनी पड़ेगी अगर आप खुद अपनी साइट पे करते हैं। इसके साथ साथ वो आपको फर्दर फैसिलिटीज़ जो है वो ऑफ़र कर देगा, लाइक उसकी सिक्योरिटी के हवाले से जिसको भी हमने डिस्कस नहीं किया, फॉर एग्ज़ाम्पल फायरवॉल हो गया, या कुछ और फैसिलिटीज़ भी कम्प्लीमेंट्री ऑफ़र कर देते हैं जैसा कि एंटीवायरस एट्सेट्रा एट्सेट्रा। जब हम ये चीज़ें पढ़ेंगे तो हम सर्टन वी आई विल टॉक अबाउट इट, लेकिन आपको कोलोकेशन जो है वो आपको ये सारी फैसिलिटीज़ दे देगा आपको, लेकिन देर इज़ नो फ्री कप ऑफ टी। हर फैसिलिटी को जो आपको ऑफर कर रहा है डायरेक्ट या इनडायरेक्ट तरीके से आपसे चार्ज जरूर करेगा, कुछ कंप्लीमेंट्री सर्विसेज आपको घेरने के भी ऑफर कर देगा ताकि आप उसके पास आ जाएं, ताकि आप अपना सर्वर लेकर उसके पास रखवा दें, तो कुछ कहेगा जैसा मार्केटिंग टैक्टिक्स होती है
کہ جناب ہم آپ کو یہ دیں گے ہم آپ کو یہ دیں گے یہ فری میں دیں گے یہ فری میں دیں گے لیکن وہ اس کے اگینسٹ جو وہ کولوکیشن کے چارجز ہیں وہ کہے گا کہ آپ کو پتا ہے ڈیزل بہت مہنگا ہے آپ کو پتا ہے پاور از ویری ایکسپینسو آپ کو پتا ہے کہ ایئر کنڈیشننگ انوائرمنٹ ہے اور یہ ہے اور وہ ہے سو آبویسلی یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ اینڈ یو نیڈ ٹو پے فار دیٹ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ والا ڈیسیشن کہ آپ نے جو ویب سرور ہے وہ کہاں پر ہوسٹ کرنا ہے خود ہوسٹ کرنا ہے یا آپ نے کلاؤڈ کمپیوٹنگ والا آپشن یوز کرنی ہے یا اپنا سرور کسٹمائز بنانے کے بعد آپ اس کے اوپر رکھوا دیتے اگر آپ کولوکیشن کروا رہے ہیں تو یٹ یو ہیو گاٹ دی یوزر نیم اینڈ پاس ورڈ مینس کہ اس کا آپریشن آپ ہی کے پاس رہے گا مینس کہ سٹنگ ایٹ یور آفس یو کین لاگ ان ٹو دیٹ پرٹیکولر سرور اب وہ کیسے آپ نیٹ کے تھرو جائیں گے اور آپ انٹرنیٹ کے تھرو آپ اپنے سرور میں لاگ ان کریں گے آپ میں اور عام کلائنٹ میں فرق کیا ہوگا کہ یو ول بی دی ایڈمنسٹریٹر آپ کے پاس اس سرور کا ایڈمنسٹریٹو پاسورڈ ہوگا یو ول بی ایبل ٹو میک دا چینجز آن یور سرور یو ول بی ایبل ٹو اپلائی ڈفرنٹ پالیسیز آف دا سرور اینڈ یو ول بی ایبل ٹو اپ ڈیٹ دا ڈیٹا آن یور سرور اور اس کے بھی بہت سارے طریقے ہیں سیکیور طریقہ بھی ہے اور ایک اوپن طریقہ بھی ہے آپ ایف ٹی پی بھی یوز کر سکتے ہیں آپ اسٹیٹک آئی پی کے تھرو بھی جا سکتے ہیں آپ کہہ سکتے ہیں کہ سرور پہ لاگ ان اسی وقت الاؤ کیا جائے جب یہ والا آئی پی جو آپ کے آفس میں ہے اس سے کوئی آدمی لاگ ان کرے گا سو دیر آر نمبر آف ویز تھرو وچ یو میک یور سرور سیکیور تو جناب یہ ہے آؤٹ سورسنگ ورسز اور اس کو اگر ہم کمبائن کرویں ہم نے دو باتیں کی ہیں ایک ہم نے بات کی ہے کیا نام لیتے ہیں بلڈ کرنے کی اور دوسری بات کی ہے ڈپلوائے کرنے کی پھر ہم نے بات کی ہے کہ ان ہاؤس دونوں کام بلڈ بھی اور ڈپلوائے بھی اور آؤٹ سورس بھی تو ہیئر وی کین ڈسکس دی فور پاسبل ایونچویلٹیز اور دیز فور پاسبل ایونچویلٹیز سیز ہوسٹنگ اور بلڈنگ اگر آپ فرسٹ ٹاپ کارنر جس کو فرسٹ کوارڈنٹ کہتے ہیں گراف کی فارم کے اندر آپ ان ہاؤس بلڈ کرتے ہیں اور ان ہاؤس ہوسٹ کرتے ہیں دیٹس این آئیڈیل سینیریو مینس کہ آپ کے پاس تمام ریسورسز ہیں اور آپ یہ فیسیلٹی خود کرنا چاہتے ہیں لیکن ہم یہ بھی کر سکتے ہیں کہ آپ ان ہاؤس جو ہے وہ آپ نیچے اسی میں آ جائیں آپ نے ان ہاؤس بلڈ کیا بلڈ ان ہاؤس یہ آپ آ گئے فورتھ کوارٹر یہ یہاں پہ چلے میں بتاتا ہوں کہاں پہ یہ دس از دی فورتھ ون جو آپ ان ہاؤس آپ نے بلڈ کیا اور آؤٹ سورس آپ نے کر دیا کسے ہوسٹنگ کو ہوسٹ آؤٹ سورس بلڈ ان ہاؤس اس جگہ پہ ہم کیا کہہ سکتے ہیں کیا کمبینیشن بن رہا ہے کہ آپ نے بلڈ کو آؤٹ سورس کر دیا اور جناب آپ نے ہوسٹ باہر سے آپ نے ڈیولپ کرایا اور اپنی سائٹ کے اوپر آپ نے اس کو ہوسٹ کر لیا اور یہ بالکل اپوزٹ ہے جو تھرڈ کوارڈرنٹ ہے یہ کہتا ہے کہ باہر سے ہی آپ بلڈ کرائیں اور باہر ہی آپ آؤٹ سورس کر دیں تو دیر آر آل فور پاسبل کمبینیشنز اینڈ یو کین ٹیک اے ڈیسیژن جو ان میں سے کسی بھی ایک کوارڈرنٹ کے اندر رہتے ہوئے ڈیپینڈنگ اپون دا بجٹ اچھا گھبرانے والی بات نہیں ہے یہ ساری چیزیں آپ کی نالج میں ہونی چاہیے یو مے ناٹ بی کاٹ اپ ان انٹینشنلی کوئی وچ ہنٹنگ نہیں ہونی چاہیے اس میں آپ کے ساتھ نا تو آپ کو بڑا کلیئر کٹ پتا ہونا چاہیے کہ کس کس چیز کے کیا میرٹس ہیں کیا ڈی میرٹس ہیں ٹھیک ہے تو اسٹوڈنٹس میرا خیال ہے کہ جس اسپیڈ سے ہم چل رہے ہیں وی مائٹ ریکوائر ٹو بریک اپ دس چیپٹر ان تھری لیکچرز آئی گیس تو کیونکہ بٹ اٹس ویری امپورٹنٹ اور یہی ای کامرس ہے یہی وہ ایریاز ہیں جو کہ آپ کے لیے سمجھنا بہت ضروری ہے یہ کورس جو ہے نا دو طرح کے اسٹوڈنٹس میرے ساتھ رجسٹر ہوں گے یا کمپیوٹر سائنس کے اور یا وہ بزنس کے تو جو چیزیں میں بزنس سے ریلیٹڈ آپ کو بتا رہا ہوں کمپیوٹر سائنسز کے لوگوں کو اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ اس کا ریلیشن شپ کیا ہے اور جو ٹیکنیکل ڈیٹیلز بتا رہا ہوں مائٹ بی کمپیوٹر سائنس کے اسٹوڈنٹس دے مائٹ ہیو سرٹن سم نالج اباؤٹ دیٹ لیکن اس کا جو لنک اپ ہے بزنس کے ساتھ دیٹ از ویری امپورٹنٹ ٹھیک ہے تو میں زیادہ بہت ٹیکنیکل ڈیٹیل میں تو جا نہیں رہا ہوں لیکن جس لیول تک میں کروا رہا ہوں وہ دونوں کے لیے امپورٹنٹ ہے کمپیوٹر سائنس والے اسٹوڈنٹس بھی اور مینجمنٹ کے اسٹوڈنٹس بھی ٹھیک تو انشاءاللہ پھر نیکسٹ ٹیسٹنگ والا جو ٹاپک ہے وہ ہم
انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ڈسکس کریں گے, اور تب تک کے لیے اگلے لیکچر تک جو بہت جلد ہوگا انشاءاللہ, تب تک کے لیے خدا حافظ, اللہ نے کے بعد.